हाय दोस्त, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा कि नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट म्यूजिक कहां से और कैसे डाउनलोड करें। तो सबसे पहले आपको एक ब्राउज़र में चले जाना है, किसी भी ब्राउज़र में। इसके बाद यहाँ सर्च मारना है एपिडेमिक साउंड सर्च मारने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। इसके बाद पहले वाले ऑप्शन पर चले जाना है। थोड़ा सा वेट लेगा, इसके बाद ब्राउज़र ओपन होगा। इसके बाद आपको यहाँ साइन अप करने को कहेगा, लेकिन आप जब म्यूजिक डाउनलोड करेंगे तब देखिए म्यूजिक यहाँ ओपन कर दे रहा हूँ। कोई भी म्यूजिक आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको जिस तरीके का म्यूजिक बैकग्राउंड नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट म्यूजिक यहाँ से चाहिए तो आप डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से कोई भी म्यूजिक। यहाँ से आप सर्च करके भी मंगा सकते हैं कोई भी म्यूजिक। तो मैं आपको डाउनलोड करके म्यूजिक साउंड दिखा दे रहा हूँ। देखिए दोस्तों, ये जो 3 डॉट का ऑप्शन है यहाँ से आप क्लिक करेंगे इस पर। यहाँ से फिर डाउनलोड का ऑप्शन आ गया है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको डाउनलोड का फुल मिक्स का ऑप्शन आ जाएगा। इस पर डाउनलोड होने लगेगा। थैंक यू दोस्त मेरा वीडियो देखने के लिए। अगर आपका वीडियो अच्छा लगे हो तो मेरे वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करें।